घरेलू उपचार और सुखी जीवन चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे लंबे समय से चली आ रही खांसी, जुकाम, गले का दर्द, गले में सूजन, फेफड़ों में बलगम, गले में बलगम, इन सारी समस्याओं को ठीक करने का, इनसे छुटकारा पाने का एक बहुत ही आसान और घरेलू उपाय। दोस्तों, आमतौर पर लोग सर्दी, खांसी, गले का दर्द, गले की खराश, गले में इन्फेक्शन को लेकर ज़्यादा गंभीर नहीं रहते। सोचते हैं कि ये सामान्य चीज़ है, सामान्य बीमारी है, खुद ब खुद ठीक हो जाएगी। जबकि कई गंभीर बीमारियों की शुरुआत सर्दी, खांसी के जरिए ही शुरू होती है। इसे नज़रअंदाज करना बहुत ज़्यादा खतरनाक साबित हो सकता है। ऐसे में गले में जख्म भी हो जाता है और जिसकी वजह से सर्दी, खांसी और खराश, गले में दर्द जैसे लक्षण नजर आने लगते हैं। फेफड़ों में बलगम इकट्ठा होने लगता है और लगातार खांसी बनी रहती है। दोस्तों, आप इस लगातार होने वाली बीमारियों को बिल्कुल भी नज़रअंदाज ना करें। आज हम आपको इसको हटाने का, इससे दूर होने का, इससे छुटकारा पाने का बहुत आसान तरीका आपको बताएंगे, ताकि आप पूरी तरह से रिलीफ महसूस करें और इससे तुरंत ही छुटकारा पा लें। दोस्तों, आज जो नुस्खा हम आपको बताएंगे ये आपको मात्र 3 दिन में इन सारी समस्याओं से छुटकारा दिला देगा। इन समस्याओं की वजह से यदि आपको सिर में दर्द है, बुखार भी है, तब भी आपको इन सारी समस्याओं से छुटकारा मिल जाएगा। दोस्तों, इसके लिए आपको चाहिए होगा अजवाइन की 1 कप चाय और 2 चम्मच सेब का सिरका। सेब का सिरका यदि आपके घर में नहीं है तो आप मार्केट से इसको लेकर आ सकते हैं। इस तरह की बोतल में आपको मिलेगा। एप्पल साइडर विनेगर के नाम से ये होता है, ये सेब का सिरका होता है। ये किसी भी मेडिकल स्टोर से आप इसको लेकर आ सकते हैं। दोस्तों, अब आपको हम बताएंगे कि किस तरह से नुस्खे बनाने हैं और कैसे इस्तेमाल करने हैं। सबसे पहले आप 1 चम्मच अजवाइन ले लीजिए और इसको थोड़ा सा कूट लीजिए और 1 कप पानी के अंदर इसको उबाल कर 1 कप चाय बना लीजिए और उसको छान कर 1 कप में कर लीजिए। ठीक है, ये हमने चाय बनाई हुई है 1 कप में, इस तरह से। ये आप देख रहे हैं, ये है अजवाइन की चाय। ठीक है, अब आप इसमें क्या करेंगे कि 1 चम्मच आपने इसमें मिलाना है सेब का सिरका। ये छोटा चम्मच हमने अजवाइन लिया था और इसी छोटे चम्मच को भर के आप इसमें डाल दीजिए, इस तरह से, और इसको मिक्स करें। और गर्मा गर्म इसको दिन में 3 बार सेवन करें। ये तो हो गया पीने का नुस्खा। सुबह इसको खाली पेट पी सकते हैं और दोपहर में खाना खाने के आधा घंटे बाद या आधा घंटे पहले आप इसको ले लीजिए। और इसी तरह से रात में डिनर, रात का खाना खाने के आधा घंटे बाद या खाना खाने से आधा घंटे पहले आप इसको ले लीजिए। गर्मा गर्म इसका सेवन करें और थोड़ा थोड़ा करके पिएं। ये चाय है और चाय की तरह से इसको पिएं, ताकि आपके गले में इसकी सिकाई भी लगती रहे और आपको पूरी तरह से इसका फ़ायदा होगा। ठीक है, एक तो ये नुस्खा हो गया। दूसरा, आपने गरारे भी करने हैं। गरारे करने के लिए आपको चाहिए 1 गिलास गर्म पानी और इस गर्म पानी में 1 चम्मच यही सेब का सिरका डालना है। ठीक है, ये सेब का सिरका है 1 चम्मच, ये इसमें डाल लीजिए इस तरह से और इसको मिक्स करें। और इस गर्म पानी से 3 बार आप दिन में गरारे करेंगे। सुबह आप कर लीजिए 1 बार, दोपहर में कर लीजिए और 1 बार रात में करके इसको सो जाइए। दोस्तों, ये 2 नुस्खे आपने आजमा लिए, ये कर लिए, तो दोस्तों 3 दिन के अंदर अंदर चाहे कितनी भी पुरानी खांसी, गले में बलगम, गले में दर्द, गले में सूजन, यदि आपके सिर में दर्द है इन सारी बीमारियों के चलते, आंखों में दर्द है, यदि आपको बुखार है तो भी ठीक हो जाएगा। और यदि इन बीमारियों के चलते आपके फेफड़ों में बलगम जमा हो चुका है तो वो भी इन दोनों नुस्खों को इस्तेमाल करने से पूरी तरह से 3 दिन में छुटकारा आपको मिल जाएगा। आपको पूरी तरह से आराम हो जाएगा। दोस्तों, यदि हम इन नुस्खों की
नुकसान की बात करें, साइड इफ़ेक्ट की बात करें, तो इनका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। बहुत ही शानदार नुस्खे हैं, आजमाए हुए नुस्खे हैं। इनको आप एक बार ज़रूर इस्तेमाल कीजिए और फिर देखिए इसका कमाल, फिर देखिए इसका जादू। ये बहुत तेज़ी से काम करता है, बहुत ही शानदार उपाय है, इसको आप ज़रूर करें। दोस्तों, आज के लिए सिर्फ इतना ही। हमारी ये वीडियो और बताया गया नुस्खा आपको अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दूसरे लोगों के साथ भी इस वीडियो को शेयर करें। हम जल्दी फिर लौटेंगे कुछ नई मर्ज और उनके आसान से उपायों के साथ। तब तक आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और अपना ख्याल रखें।